अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है सबके। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो व्लॉग जो हैं डिले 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 हो रहे हैं। तो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता रूटीन सेट हो जाएगी। अभी मसरूफियात, अभी टाइम मैनेज नहीं हो रहा। तो फिलहाल चलते हैं हम व्लॉग की तरफ। कुछ बर्ड्स नए लिए और यहाँ से ना हमारा दूसरा प्लान ये चल रहा है कि हम चार दीवारी दे दें फिलहाल। मतलब बाकी जो है केजेस वगैरह वो बाद में बनाएंगे। तो फिलहाल ये है कि ईंटें वगैरह में मतलब कि ले रहे हैं। उसके बाद देखते हैं चार दीवारी कब देनी है, कैसे देनी है, तो कोई हिसाब किताब बनाते हैं। बाकी यहाँ मैं बाहर आया हुआ था तो नौशी के दो बच्चे ही पड़े हैं, एक मेल और दूसरा फीमेल है। उनका नाम देखते हैं क्या रखते हैं। फिलहाल ये नौशी है, एक वो बैठा है, वो है मेल जो पीछे आ रहा है, और ये है फीमेल। ये दो है, ठीक है। ये वाले, ये फीमेल चली जाएगी, बाकी हमारे पास वो मेल बचेगा और हमने मेल ही रखना है, ठीक है। अभी हम चलते हैं, मैं आपको अंदर वाले बर्ड्स दिखाता हूँ। पिजन्स कुछ पिजन्स ऐड किए हैं, कुछ नए बर्ड्स लिए हैं। पिजन्स में से ये वो चीना, और ये भी नए हैं। दूसरा ये बैठा दरमियान में, ये मुखा, और वो मुखा, वो भी नए हैं। और वो जो जा रहा है येलो वाला, वो भी नया है, ठीक है। बाकी वो चार जो इधर के थे उनको ना हमने छुरी फेर दी। बाकी जो हमारा मुर्गा है ये अल्हम्दुलिल्लाह सेट हो चुका है। ये बीमार हो गया था, फिलहाल सेट है अभी तो। लेकिन थोड़ा सा डाउन, ये खड़ा ही ऐसे, ठीक है। तो ये इनको भी मैं बाहर निकाला, ठीक है। ये फिर मारते हैं ना उसको, मुर्गियों को, तो इस वजह से मैं इनको बाहर नहीं निकालता। पानी को हम गिरा देते हैं। इनको अभी हम दाना डालते हैं थोड़ी देर तक ना, ठीक है। तो यहाँ पर अंडों की बात करें तो अंडे किस कितने दिए पिजन में से ना, एक वो ये बैठा है जो हम नया लेकर आए हैं, और अंडे इन के पड़े हैं। जो इधर दो दिए हुए थे उन्होंने, उनके मैंने उठाकर इधर रख दिए। जिनके पास अब 3 अंडे पड़े हैं, ये 3 बच्चे निकालेंगे, ठीक है। तो बाकी रही बात व्लॉग्स की, व्लॉग्स इंशाल्लाह रेडी आएंगे अब इंशाल्लाह। कुछ लोगों के मुंह बंद करने हैं, इस वजह से भी आएंगे, क्योंकि कुछ दोस्त ही ऐसे हैं जो मतलब कि बातें करते हैं इस तरह वीडियो बनानी है, इस तरह भाई मैं जैसे बनाऊँ मेरी मर्जी, ये बोल नहीं सकता फलां फलां, मतलब कि बहुत सी बातें सुनी। और हमारे पैरट जो है वो ये पड़े हैं माशाल्लाह, तो इसका बल्लब भी छड़ चुका है, और ये भी पेयर है। इंशाल्लाह ये इंशाल्लाह अगर इसने इस बार ब्रीड कर देना तो बारह नहीं आ रहे हो जाएंगे। बाकी अभी सबका नहीं पता, कि अभी फिलहाल किसी ने भी अंडे नहीं दिए। और ये केज हम लेकर आए थे ये तो तितर के लिए, जो इसमें खेलता है, वो मैं आपको दिखाता हूँ फिर, ठीक है। और ये है हमारा तितर, ये वाइट है, ठीक है, ये भी बोलता है। और ये वाला ब्लैक है, इसके नीचे बाद में दिखाऊंगा फिर कभी। ये दोनों ऐसे समझे गिफ्ट ही आए हैं, एक के पैसे दिए और एक ऐसे लिए। ये हमारी वो बैठी है, क्या कहते हैं उसे, लीली। जो बाला है वो अभी गई हुई है कहीं, वो मतलब कि कज़न के यहाँ गई हुई है, उसको वो हीट पर आई हुई थी, तो इस वजह से उनके पास मेल्स हैं पड़े, तो उन्हीं को दी है इस वजह से। तो ये है हमारा एक छोटा सा व्लॉग। कुछ बर्ड्स नए ऐड हुए हैं, बाकी इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता रोज़ाना की रूटीन
साथ साथ शेयर करता रहूँगा। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। ज़रा आप सपोर्ट दिखाएं, इंशाल्लाह आपका भाई भी एक दिन ऊपर होगा इंशाल्लाह। ओके, अल्लाह हाफिज़।